हाय गाइज, मोड़ा फैशन में आपको स्वागत है। आज जो वीडियो है वो में ए लाइन पिंक ड्रेस है। मैं इसका रिव्यू करने वाली हूँ जो मैं फ्लिपकार्ट से लिया था। रिव्यू करने से पहले अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और नीचे वाला बेल आइकन को क्लिक करिए जो अगले आने वाली वीडियो आपको पहले ही नोटिफाई हो। तो चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। कुछ इस तरह का पैकेजिंग है। इसका इमेज प्राइस में स्क्रीन के ऊपर डाल दीजिए। आपको अगर अच्छी लगे तो ज़रूर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। तो कुछ इस तरह का है, ये पिंक कलर का है। इसका और भी 6 कलर है मुझे, लेकिन ये कलर बहुत ही अच्छी लगी। सारे कलर बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में बहुत ही अच्छी आपको ये ड्रेस मिल जाएगी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर लग रहा है, बहुत ही प्यारी प्यारी फ्लावर्स बना गया है। इसका कलर बहुत ही अच्छी है, आप देख सकते हो। कुछ इस तरह का है, ये इसका साइज लार्ज साइज है, आप देख सकते हो। और इसका फैब्रिक है पॉलीकेयर फैब्रिक का है। ये क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है इस फैब्रिक का, आप देख सकते हो। और इस 3/4 स्लीव में है। इस तरह कुछ इसके हैंड कुछ इस तरह का है, आप देख सकते हो। और इसमें फ्लावर प्रिंट किया गया है। इसका कलर बहुत ही अच्छी है, सारे कलर बहुत ही अच्छी है। ब्लू है, ग्रीन है और पीच कलर का है। ये बहुत ही अच्छी कलर, मुझे ये कलर बहुत ही अच्छी लगी, आप देख सकते हो। इसका लेंथ कुछ नी तक की आएगा, इसका नी लेंथ है। शॉर्ट ड्रेस है, बहुत ही अच्छी है। आप इसको कहीं पे घूमने के लिए पहन के जा सकते हो, पार्टी में या घर में भी डेली यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। और इसका अंदर में इस तरह का इनर वेयर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का इनर वेयर है। मैं दिखा देती हूँ, पतला नहीं है, ट्रांसपेरेंट नहीं है, नहीं आप देख सकते हो। इसका इनर वेयर बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, आप देख सकते हो। इस तरह स्ट्रेचेबल में है, ये पूरी आएगा, आपकी नी तक आएगा ये जो इनर वेयर है। इसका डिजाइन मैं दिखा देती हूँ किस तरह का है। इसका नेक राउंड नेक में है, मैं आपको दिखा देती हूँ। इसका नेक कुछ राउंड नेक में है और इसका स्लीव 3/4 स्लीव में है। और इस तरह फ्लावर प्रिंट किया गया है, आप देख सकते हो। इसका कलर भी बहुत ही सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हो। पूरी इसका बॉडी में कुछ इस तरह का फ्लावर बना गया है और नीचे में इस तरह का डिजाइन है। नीचे में आप देख सकते हो, को दिखा देती हूँ, रफल जैसा है नीचे में, बहुत ही अच्छी है ये, आप देख सकते हो। नी में कुछ इस तरह डिजाइन आएगा नी तक। इसका फ्लेयर ही इतने में है, आप देख सकते हो। और इसका डिजाइन कुछ इस तरह का है। पहनने से बहुत ही कंफर्टेबल रहता है, बहुत ही स्टाइलिश लुक भी आपको देगा। आप अगर इसके पीछे भी कुछ इस तरह का सेम ही डिजाइन है, आगे जो भी है पीछे सेम ही है और नीचे में इस तरह का है। क्वालिटी वाइज मुझे बहुत ही सुंदर लगा, बहुत ही अच्छी है। इसका डिजाइन प्रिंट और इसका जो क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, आप देख सकते हो। इसका हैंड का डिजाइन कुछ इस तरह का है। मैं इसको वेयर करके दिखा देती हूँ लुक में कैसे आएगा।
मेरी ड्रेस आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फैमिली फ्रेंड को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, मेरी ड्रेस आपको कैसी लगी, आगे भी क्या देखना चाहते हो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मिलेंगे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।